फाइनली भाई साहब नेपाली टीम को पहली जीत मिल गई। जी हाँ, लगातार 2 हार के बाद नेपाली फैंस बहुत डिसअपॉइंट थे। नेपाली टीम ने बहुत डिसअपॉइंट किया था, लेकिन नेपाली टीम ने जिस अंदाज में काउंटर अटैक किया है, जिस अंदाज में कमबैक किया है, जिस अंदाज में बल्लेबाजी हुई, इस बार इंटेंट था। जो पिछले 2 मुकाबले में बल्लेबाजों से मिसिंग था, वो इस मुकाबले में देखने को मिला। लेकिन भाई साहब जिसने ज़्यादा इंप्रेस किया वो था नेपाली गेंदबाज यार। नेपाल के सारे युवा गेंदबाज सबने गजब की गेंदबाजी किया। आपने अपोनेंट को यार पूरे 20 ओवर बैटिंग नहीं करनी थी और ऑल आउट कर दिया है। ये होती है कॉम्प्रिहेंसिव विन। ये है नेपाली टीम जो लड़ना जानती है, ये है नेपाली टीम जो जीतना जानती है। नेपाली फैंस इन द हाउस गाइस, क्या कमाल की खेली यार आपकी टीम। आप टीम को सपोर्ट करते रहे, आप अपनी टीम में बिलीव रखे। टीम बहुत ही कमाल किया है। 2 मुकाबले लगातार रही, लेकिन भाई साहब टॉप एंड T20 सीरीज 2026 में नेपाली टीम ने पहली जीत अर्जित कर ली है। भाई साहब वो भी होबार्ट हरिकेन अकेडमी को रखा। कोई छोटी मोटी टीम को नेपाल ने नहीं दबोचा भाई साहब, होबार्ट को दबोचा और एक तरफा अंदाज में धूल चटाई है। इस मुकाबले में पहले बल्लेबाज नेपाल की टीम की आई, लेकिन इस बार नेपाल टीम ने अपनी ओपनिंग जोड़ी बदली। इन्होंने ओपनिंग को मौका दिया मयंक यादव, और मयंक यादव ने अपनी टीम को कमाल की शुरुआत दिया। जिस अंदाज में खेले, फ्री फ्लोइंग एलिगेंट बल्लेबाजी की और शानदार अंदाज में 31 कूट दी। तो वही इस बार कुशल भुर्तेल को नंबर 3 का स्थान दिया, और भाई साहब कुशल भुर्तेल ने कमाल की बल्लेबाजी की। ये उम्मीद करते हैं कुशल भुर्तेल से। यहाँ पर नेपाली टीम के बड़े बड़े बल्लेबाज नहीं आए हैं, तो कुशल भुर्तेल को जिम्मेदारी उठानी होगी। पिछले मुकाबले में कमाल की बल्लेबाजी की, यहाँ पर भी कमाल की बल्लेबाजी की, लेकिन इस बार में खास था इंटेंट उनका। ताबड़तोड़ 39 कूट थी। कप्तान अनिल शाह ने भाई फाइनली कुछ तो रन बनाए 28, तो वहीं लोकेश बाबू ने 20, और नेपाली अपने 20 ओवर में 155 तक पहुँच गए। अच्छा खासा टोटल था भाई इन पिचेस पर ऊपर। तो वहीं टारगेट का पीछा करने उतरी होबार्ट हरिकेन अकेडमी की ओर से नितिन सैमुअल्स, क्या कमाल की बल्लेबाजी की। हालांकि स्ट्राइक रेट कम था, लेकिन एक छोटे बने हुए थे जिस नए बल्लेबाजी की, लेकिन 37 पर आउट हो गए। कप्तान राधाकृष्णन महज 12 पे गए। टीम वार्ड महज 23 से बना सके। भाई साहब नेपाली गेंदबाजी का फैन हो गया जिस अंदाज में नेपाल ने गेंदबाजी की। भाई साहब नेपाली टीम ने पिछले 2 मुकाबलों में गेंदबाजी बहुत साधारण की थी। बल्लेबाजों ने खैर इतने रन नहीं दिए थे बोर्ड पर कि आप उससे ज़्यादा कुछ कर सके। लेकिन मैंने जब पिछली वीडियो बनाई थी नेपाल टीम के ऊपर, मैंने कहा था गेंदबाजी बिल्कुल इनएक्सपीरियंस है, नए गेंदबाज है, लेकिन भाई साहब इनने इम्प्रेस किया। जिस अंदाज में गेंदबाजी किया, और आपने विपक्षी टीम को 115 रन पर धराशायी कर दिया, और नेपाल ने इस मुकाबले को 39 रन के अच्छे खासे मार्जिन से जीता है। भाई नेपाल ने भाई साहब पहली जीत अर्जित की, और एक अच्छे खासे मार्जिन से जीत अर्जित की है। नेपाल की ओर से गेंदबाजी में बात करते भाई नारायण जोशी ने कमाल की गेंदबाजी किया। 2 ओवर 8 रन और विकेटें ली थी। उनके खिलाफ बात कर पवन ने शानदार गेंदबाजी की है, उन्होंने 2 विकेटें ली। तो वही बात करते साहबा आलम, भाई साहब कमाल की गेंदबाजी उन्होंने की, 2 विकेटें मिली। विपिन खत्री 1। मतलब ओवरऑल नेपाल ने इस मुकाबले में दिखाया कि नेपाली टीम को झुझारू क्यों कहा जाता है, नेपाली टीम को क्यों कहा जाता है कि फाइटिंग टीम है जो इतनी आसानी से हार नहीं मानती। कमाल का यार ओवरऑल नेपाली टीम ने अच्छा कार्य किया, और फाइनली नेपाली टीम को जीत मिली टॉप एंड T20 सीरीज 2026 में पहली।